हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो उम्मीद करते बहुत अच्छे हुए हैं और हम बहुत ही ज़्यादा अच्छे हुए हैं। तो हम बना लगे आप लोगों के लिए ब्लॉग। देखो बच्चे ने शैतानी दिखा। क्या कर रही हो? हैं? तो फ्रेंड देखो, हम घर पे आ रहे हैं। देखो भीड़ कितनी है। ट्रेन में शादी बैठी खड़े हैं। नीम क्रोरी स्टेशन पहुंची है। कहाँ चल रहे हैं? आइसक्रीम खाने। फ्रेंड बहुत ज़्यादा आज भीड़ रहेगी हमें ट्रेन में। जी देखो भी खा रही है चिप्स। देखो तो बहुत ज़्यादा भीड़ है आज गाड़ी में। अच्छा, दोनों लोग खा रहे चिप्स। फ्रेंड हम बैठे हैं ट्रेन में, बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो डिब्बा में बैठे हैं तो हम पहुंच रहे हैं अपने घर पे। हम ब्लॉग बना रहे हैं तो हमने ब्लॉग बना के डालना है आप लोगों के लिए। फ्रेंड देखो पैर रखने की लोल जगह नहीं है। देखो खा लियो बाबू, सन भी खा लियो। ठीक, अब दिए सामान ना जो भी है दिन है संडे का भीड़ नहीं होनी चाहिए। तो भी स्टेशन आने वाली है। वहाँ उतर गए हैं।